औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो रहमान रहीम करीम मालक खालक बादाउला शरीक है। हज़ारों करोड़ों लामतनाही दुरूद व सलाम अल्लाह के प्यारे नबी के नाम। जेंटलमैन, एज यूजुअल वी स्टार्ट आवर लेक्चर विद दी सम मोटिवेशनल कोटेशन। दी कोटेशन ऑफ द डे इज दी स्ट्रगल टूडे स्ट्रेंथ टुमारो। इसका हमारे दीन में भी हुक्म आया, लैसल इंसान इल्ला मासा, बेशक इंसान को उतना ही मिलेगा जितनी उसने कोशिश की। हकीमुल उम्मत डॉक्टर इकबाल भी एक जगह फरमाते हैं, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। स्ट्रगल, एफर्ट करना, मेहनत करना, इट हैज बीन अ गुड रिकॉर्ड विद ह्यूमन बींग्स टू मूव फॉरवर्ड। इस्लाम, दीन, कम्युनिटी, नेशन, स्टेट उसी बंदे को, उसी अच्छे इंसान को वाइब्रेंट समझती है, एक्टिव समझती है, who contributes something positive, something good in the society and tries to do good. Happiness is not the absence of problems, it is the ability to deal with them. Happiness jo hai, happiness ek constant phenomena nahi hai. It is the human skill to remain emotionally balanced, to remain artificially intelligent and to remain responsible enough to deal each sphere of life to be more happy. Hamesha aap yaad rakhein, वो बंदा ज़्यादा खुश रहता है, वो बंदा ज़्यादा बैलेंस्ड रहता है जो हर शोबे में, रिलेशनशिप मैनेजमेंट में, एजुकेशन में, अपनी परफॉर्मेंस में, स्टूडेंट अपने रिजल्ट्स में, टीचर अपने पढ़ाने में, कम्युनिटी वेलफेयर में, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कम्युनिकेशन में अच्छा परफॉर्म करे और बैलेंस वे से चले। जेंटलमैन, विद दिस वी आर स्टार्टिंग आवर लेक्चर 10 फॉर द अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। बिफोर वी मूव टू लेक्चर 10, एज यूजुअल we would like to repeat the summary of lecture 9 so that we all are on the same grid or we recapitulate the all the items which were taught in the lecture 9. So now coming to the summary of lecture 9 which we read last time. Lecture 9 practically discuss the role of accounting records in an organization. Accounting records ka organization mein, kisi bhi enterprise mein, kisi bhi business unit mein kya role hai, uske mutalliq humne baat ki thi. Then describe the ledger accounting and a ledger. Ledger accounting में accounts को कैसे paste किया जाता है, कैसे उसका journal बनते हैं, कैसे different income statement बनती है, कैसे data को इस तरीके से reorganize किया जाता है through different type of statements कि एक proper visibility आए stakeholders को और हर एक को. State the rule of debit and credit for balance sheet accounts practically. जो rule of debit और credit हमने share किया था कि हमेशा डबल एंट्री सिस्टम होता है अकाउंट्स में, एक डेबिट भी होता है और क्रेडिट की तरफ भी एंट्री होती है, और उसकी बैलेंस शीट में कैसे दोनों एंड पे इक्वल आते हैं कि डेबिट्स आर इक्वल टू दी क्रेडिट्स, फाइनली जो पिक्चर उससे मर्ज होती है। एंड वी आल्सो एक्सप्लेन दी डबल एंट्री सिस्टम ऑफ अकाउंटिंग इन एक्चुअल में डबल एंट्री सिस्टम की कुछ दो तीन हमने केस स्टडीज भी डिसाइड की थी, उन पर भी बातचीत हुई थी। Also it practically explain the purpose of a journal and relationship to the ledger. Journal कैसे बनता है, हमने अगर आपको याद हो तीन से चार statements की numericals किए कि journal कैसे account transactions को translate किया into the proper journal और वो journal फिर किस तरह document हुआ ledger में, और फिर हमने describe the steps in the accounting cycle. Accounting cycle में कौन कौन से steps थे उनके मतलब बात हुई कि जी different steps कैसे लेते हैं, कि पहले उसके आप worksheet बनाते हैं, फिर journal, फिर ledger, फिर different statements and how to you show the data on ground for the support of the decision makers. Then we explained the usage of accounting principles in the accounting. Accounting principles ka usage jo hai accounting mein us pe baat hui. Objective of financial reporting, financial reporting ke objectives pe baat hui. Aur qualitative characteristics of accounting information, accounting information ke qualitative characteristics pe baat hui ke inko kaise dekhna aur kis tarah leke chalna. With this gentlemen, now we cover the, we'll start the lecture in 10 inshallah, which is financial accounting standard and assumptions. Lecture 10 ke start mein hai international harmonization of the financial reporting.
कि इंटरनेशनल हार्मोनाइजेशन, इंटरनेशनल जो फ्रिक्वेंसी मैचिंग है, हार्मोनाइजेशन उनमें कोहेरेंस, उनमें कंटिन्यूटी और उनमें वो कैसे होती है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में। इंटरनेशनल हार्मोनाइजेशन ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में इसमें पहले जो हम व्हाट ऑल वी वुड लाइक टू सी एंड दिस इज द मीनिंग ऑफ हार्मोनाइजेशन कंसेप्चुअल सेंस में वी वुड शेयर कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हार्मोनाइजेशन, देन आइडेंटिफाई द आर्गुमेंट्स फॉर अगेंस्ट, फॉर एंड अगेंस्ट इंटरनेशनल हार्मोनाइजेशन ऑफ अकाउंट स्टैंडर्ड्स। इंटरनेशनल हार्मोनाइजेशन के प्रोज एंड कॉन्स जो हैं, उसके जो आर्गूज हैं उसके लिए, फॉर और अगेंस्ट जो हैं उस पर भी बात होगी। देन विल डिस्कस द मेजर हार्मोनाइजेशन एफर्ट्स, जो अभी तक मेजर हार्मोनाइजेशन एफर्ट्स इंटरनेशनल लेवल पे लॉन्च हुई हैं उनके मुतालिक बात होगी। देन एक्सप्लेन द प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच यूज बाय द इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड। इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड जो है इनमें कंटिन्यूसली इनोवेशन और नई एक्रीडेशन, नई इनमें स्टैंडर्ड्स को फॉलो किया जा रहा है टू मेक इट मोर एंड प्रोडक्टिव एंड यूजफुल। तो उसमें प्रिंसिपल स्टैंडर्ड अप्रोच क्या फॉलो कर रहे हैं इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड वाले। और उसके बाद नो विल स्टार्ट दी व्हाट इज हार्मोनाइजेशन, हार्मोनाइजेशन है क्या कंसेप्चुअली एकेडमिकली। हार्मोनाइजेशन इज द प्रोसेस ऑफ इंक्रीजिंग द लेवल ऑफ एग्रीमेंट इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड प्रैक्टिसेस बिटवीन कंट्रीज। हार्मोनाइजेशन इज द प्रोसेस ऑफ इंक्रीजिंग द लेवल ऑफ एग्रीमेंट, इट इज इंक्रीजिंग द लेवल ऑफ एग्रीमेंट इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स एंड प्रैक्टिसेस बिटवीन कंट्रीज। कोई भी इंटरनेशनल कंट्रीज में, स्टेट्स में, मुल्कों में जो तजारत या ट्रेड या अकाउंटिंग या करेंसी एक्सचेंज होती है तो उसके ऑर्गेनाइजेशन के लिए दोनों में लेवल ऑफ एग्रीमेंट अकाउंटिंग, अकाउंटिंग में और प्रैक्टिसेस जो हैं उनको हार्मोनाइज करना, उनको एक पेज पे लाने के एफर्ट का नाम इज द हार्मोनाइजेशन। द टू लेवल ऑफ हार्मोनाइजेशन है, वन इज द हार्मोनाइजेशन इन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो मैंने बात आपसे शेयर की, विच इज इंक्रीज एग्रीमेंट एंड अकाउंटिंग रूल्स। डिफरेंट अकाउंटिंग रूल्स में सिमिलैरिटी लाना और उनमें जो हम डिफरेंस है उनको डिल्यूट करना और सिमिलैरिटीज को क्लोज करना, मीनिंग देयर बाय प्रोडक्टिविटी इन्हांस करना एज ए होल। हार्मोनाइजेशन इन प्रैक्टिस विच इज इंक्रीज एग्रीमेंट ऑफ एक्चुअल अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस, जो ऑन ग्राउंड अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस हैं उनके मुतालिक भी जो फॉलो की जाती हैं ऑन ग्राउंड एथिक्स रूल्स उनको भी एक पेज पे लाना। हार्मोनाइजेशन इन स्टैंडर्ड्स मे और मे नॉट रिजल्ट इन हार्मोनाइजेशन इन प्रैक्टिस। बास केसेस में हार्मोनाइजेशन इन स्टैंडर्ड अचीव कर ली जाती है, जैसे आप कहते हैं कि जी हमारा स्टैंडर्ड है कि हम ट्रेड का 10% लेट से क्वार्टरली हम ट्रेड को अपनी सारी स्टेटमेंट्स बनाएंगे, लेकिन ऑन ग्राउंड सम कंट्री मे लाइक टू हैव इट कि हम 6 मंथली कोई ऑर्गेनाइजेशन कह दे कि कर देंगे। GDP जैसे कैलकुलेशन जो है वो एनुअली और बास केसेस में 6 मंथली भी की जाती है, तो वो सम कंट्री वुड से कि नो वी कीप अ चेक, हम 6 मंथली बेसिस पे अपने स्टेक्स को चेक करेंगे। सो हार्मोनाइजेशन इन स्टैंडर्ड्स मे और मे नॉट रिजल्ट इन हार्मोनाइजेशन इन प्रैक्टिस। अभी हार्मोनाइजेशन क्या है बेसिकली कंसेप्चुअली उसी भी हम बात कर रहे हैं। हार्मोनाइजेशन इज डिफरेंट फ्रॉम स्टैंडर्डाइजेशन, ये स्टैंडर्डाइजेशन से एक मुख्तलिफ फिनोमेना है। हार्मोनाइजेशन अलाउज फॉर डिफरेंट स्टैंडर्ड्स इन डिफरेंट कंट्रीज एज लॉन्ग एज दे आर नॉट लॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट्स। जब तक के कोई लॉजिकल प्रैक्टिकल कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो जिनकी इम्प्लीकेशन उनकी ट्रेड पे आ रही हो, उनकी करेंसी मैचिंग पे आ रही हो, उनकी ट्रांजेक्शन पे आ रही हो, उस वक्त तक ये स्टैंडर्ड को ही फॉलो किया जाता है। सो आई रिपीट फॉर यू, हार्मोनाइजेशन अलाउज फॉर द डिफरेंट स्टैंडर्ड्स इन द डिफरेंट कंट्रीज एज लॉन्ग एज देर आर नॉट लॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट्स। उसके बाद स्टैंडर्डाइजेशन क्या है, इट इन्वॉल्व यूजिंग द सेम स्टैंडर्ड्स इन डिफरेंट कंट्रीज, आप वही स्टैंडर्ड मुख्तलिफ मुल्कों में यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ISO 9000 जो है, ISO 9000 जो क्वालिटी स्टैंडर्ड है, ये हर मुल्क में वही स्टैंडर्ड्स के तहत डू व्हाट यू राइट एंड राइट व्हाट यू डू, उसके स्लोगन के तहत ये सेम स्टैंडर्ड हर मुल्क में, हर कंट्री में, हर स्टेट में ये फॉलो किया जा रहा है। सिमिलरली द बोर्ड इज इंटरेस्टेड कि हार्मोनाइजेशन के वही स्टैंडर्ड्स डिफरेंट कंट्रीज में उन्हीं बेसिक रूल्स के साथ किए जाएं, उन्हीं अजम्पशंस के साथ किए जाएं। हार्मोनाइजेशन के प्रोज और कॉन्स मैंने शुरू में शेयर किया था आपसे, हम इसमें देखेंगे। नो वी कम टू द प्रोज, इसके फायदे क्या हैं। इट एक्सपीडाइट द इंटीग्रेशन ऑफ ग्लोबल कैपिटल मार्केट्स एंड मेक ईजियर द क्रॉस लिस्टिंग ऑफ सिक्योरिटीज। ग्लोबल मार्केट का जो फाइनेंशियल इंटरेक्शन है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, फाइनेंशियल कम्युनिकेशन है, उसको ये ईज करती है, एक्सपीडाइट करती है, कंफर्टेबल करती है। एंड क्रॉस लिस्टिंग ऑफ सिक्योरिटीज और क्रॉस लिस्टिंग ऑफ सिक्योरिटीज में भी इसका पॉजिटिव रोल है।
देन इट आल्सो फैसिलिटेट्स इंटरनेशनल मर्जर्स एंड एक्विजिशंस. बास केसेस में इंटरनेशनल बिजनेस मर्जर्स होते हैं, ऑर्गेनाइजेशनल मर्जर्स होते हैं, अंट्रस्ट मर्जर्स होते हैं, प्रॉफिट मर्जर्स होते हैं, ज्वाइंट वेंचर्स होती हैं, उनमें ये उनकी एक्विजिशन में और उसमें ये बहुत ज्यादा सपोर्टिव है. देन इट रिड्यूस इन्वेस्टर्स अनसर्टेनिटी एंड कॉस्ट ऑफ कैपिटल. जो इन्वेस्टर होता है उसकी अनसर्टेनिटी और द फियर ऑफ अननोन आल्सो इज रिड्यूस्ड. फॉर एग्जांपल देयर इज वन इन्वेस्टर इन अफ्रीका एंड द सेम इन्वेस्टर इज इन पाकिस्तान, तो ही नोज के इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स, इंटरनेशनल मैक्सिमम फाइनेंशियल रूल वही हैं, तो ही इज क्वाइट कॉन्फिडेंट रादर देन के डिफरेंट रूल्स हों तो ही फील्स अ बिट शेकी ऑन द सब्जेक्ट. और कॉस्ट ऑफ कैपिटल के मतलब भी वही चीज है. और रिड्यूस द फाइनेंशियल रिपोर्टिंग कास्ट, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग कास्ट भी रिड्यूस होती है. एंड अलाउ फॉर दी ईजी अडॉप्शन ऑफ हाई क्वालिटी स्टैंडर्ड्स बाई डेवलपिंग कंट्रीज. जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनकी क्वालिटी स्टैंडर्ड जो है उनके लिए ईजी बना दिया जाता है, मोर कंफर्टेबल बना दिया जाता है, ईजी टू अडेप्ट बना दिया जाता है, सो दैट ऑल फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन कैन बी टेकन ऑन इन अ वेरी ईजी मोड. हार्मोनाइजेशन के कॉन्स क्या थे, इसके डिसएडवांटेज क्या हैं, पहले हमने इसकी कंफर्ट्स लेकी थी, प्रोज क्या है, अभी थोड़े डिसएडवांटेज या शॉर्ट कमिंग्स हैं उस पर बात करते हैं. सिग्निफिकेंट डिफरेंसेज इन स्टैंडर्ड करंटली एग्जिस्ट. सबसे बड़ी बात यह है कि काफी ज्यादा सिग्निफिकेंट जो डिफरेंसेज हैं दे आर बिटवीन द डेवलप्ड कंट्रीज, थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज, डेवलपिंग कंट्रीज, फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन के मौके पे हैं, इस सब्जेक्ट पे हैं, दे नीड टू बी द गैप इज नीड टू बी फिल्ड, वरना डेवलपिंग कंट्रीज दे विल बी एट लॉस. द पोलिटिकल कास्ट ऑफ एलिमिनेटिंग डिफरेंस. देर इज अ पोलिटिकल कास्ट, देर इज अ सोशल कास्ट, देर इज अ कम्युनिटी कास्ट, देर इज अ कल्चरल कास्ट. जब आप स्टैंडर्डाइज करते हैं चीजों को तो वो कास्ट दैट हैज टू बी मेजर्ड. देन ओवरकमिंग नेशनलिज्म एंड ट्रेडिशंस. बाज केसेस में जब आप चीजों को इंटरनेशनल स्टैंडर्ड में लाते हैं, नंबर ऑफ टाइम नेशनल ट्रेडिशंस भी कंप्रोमाइज होती हैं, नेशनलिज्म भी कंप्रोमाइज होता है. फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान में ईद के रोज कोई बिजनेस नहीं होता, देर इज अ स्टैंडर्ड हॉलीडे. वेस्ट में क्रिश्चियन कम्युनिटी में 25 दिसंबर जो उनका है क्रिसमस डे है उसमें नहीं होता. सो म्यूचुअली इंटरनेशनली द रूल्स हैज टू बी फॉलोड कि किस दिन किस डेट को क्या ट्रांजेक्शन होगी और उसकी रूल ऑफ द गेम क्या होंगे, उसके बेनिफिट्स क्या होंगे और इंटरनेशनल बैंकिंग में उसका क्या रोल होगा. म्यूचुअली ऑर्गेनाइजेशन किस एसओपी को स्टैंडर्ड प्रोसीजर्स को फॉलो करेगी. परहैप्स इट विल नॉट प्रोवाइड सिग्निफिकेंट बेनिफिट्स. देयर इज वन स्कूल ऑफ थॉट हू थिंक्स कि बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट बेनिफिट्स इससे ज्यादा इमर्ज नहीं होंगे. और अनदर स्कूल ऑफ थॉट इट्स विल कॉज स्टैंडर्ड ओवरलोड फॉर दी सम फर्म्स. यानी बास केसेस में कुछ फर्म जो है इससे ज्यादा लोडेड और ओवर फटीक्ड फील करेंगी एंड देर फील अबिट स्पीड ब्रेकर इन देर फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन. डाइवर्स स्टैंडर्ड फॉर डाइवर्स प्लेसेज इज एक्सेप्टेबल. डाइवर्स स्टैंडर्ड्स, इस पर गौर कीजिएगा जरा, लास्ट बुलेट आई, डाइवर्स स्टैंडर्ड्स फॉर द डाइवर्स प्लेसेज इज एक्सेप्टेबल. डाइवर्स स्टैंडर्ड्स, डिफरेंट स्टैंडर्ड्स, ब्रॉड बेस्ड स्टैंडर्ड्स फॉर द डाइवर्स प्लेसेज, डाइवर्स प्लेसेज के लिए ज्यादातर एक्सेप्टेबल किया जाता है और उसको वैरायटी के तौर पे भी लिया जाता है. नए प्रोसीजर लोग उससे पिक कर लेते हैं और जो सूट ना कर रहे हैं उनसे फिर वो रिफ्रेन कर लेते हैं. कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ द अकाउंटिंग. कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क ऑफ अकाउंटिंग में पहली चीज है जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स. ये क्या चीज है, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स. दीज आर अ सेट ऑफ रूल्स एंड प्रैक्टिसेस दैट आर रिकॉग्नाइज्ड एज अ जनरल गाइड फॉर द फंक्शनल रिपोर्टिंग पर्पस. जनरल गाइड के तौर पे जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के नाम से को याद किया जाता है, गैप भी कहते हैं. जनरली एक्सेप्टेड मींस दीज प्रिंसिपल्स मस्ट हैव सब्सटेंशियल अथॉरिटेटिव सपोर्ट. इनकी सब्सटेंशियल अथॉरिटेटिव सपोर्ट की भी जरूरत होती है. द कैनेडियन इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट CICA इज रिस्पॉन्सिबल फॉर डेवलपिंग अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स इन कनेडा. कनेडा में CICA जो है वो रिस्पॉन्सिबल है और अदरवाइज गैप के जो इंटरनेशनल रूल्स हैं ये चल रहे होते हैं. ऑब्जेक्टिव ऑफ द फाइनेंशियल रिपोर्टिंग. द ऑब्जेक्टिव ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इज टू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन दैट इज यूजफुल फॉर द डिसीजन मेकिंग. जब भी हम फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करते हैं द मेन सपोर्ट इन दिस इज द डिसीजन मेकिंग में वो सपोर्ट दे, डिसीजन मेकिंग में असिस्टेंस दे उसको ज्यादा. गैप जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स इनको कहा जाता है. अकाउंटिंग मेथड्स हैविंग सब्सटेंशियल अथॉरिटेटिव सपोर्ट एंड यूज्ड बाय द बिजनेस एंटिटीज इन प्रिपेयरिंग द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स प्रिपेयर की जाती हैं वो अंडर द
गैप कवर होती हैं और गैप के रूल्स उस पर होते हैं सो दैट एवरीबॉडी अंडरस्टैंड्स देम वेल. हम बात कर रहे थे जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स की. प्रिंसिपल्स दैट हैव सब्सटेंशियल अथॉरिटेटिव सपोर्ट मेजर सोर्सेज ऑफ गैप. गैप के सोर्सेज क्या हैं? दैट इज FASB स्टैंडर्ड, दैट इज इंटरप्रिटेशंस एंड स्टाफ पोजीशंस. FASB स्टैंडर्ड्स जो हैं वो इंटरप्रिटेशंस और स्टाफ स्टैंडर्ड्स को डील करते हैं. देन APB ओपिनियंस हैं, देन AICPA अकाउंटिंग रिसर्च बुलेटिन हैं या डिफरेंट बुलेटिन हैं. ये तीन इनपुट्स हैं जो गैप के लिए यूज होते हैं. नो विल बी कवरिंग टॉकिंग अबाउट दी क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स ऑफ अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन. अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन के क्वालिटेटिव करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं उस पर हम बात करें. द अकाउंटिंग अल्टरनेटिव सिलेक्टेड शुड बी वन दैट जनरेट्स द मोस्ट यूजफुल फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन फॉर द डिसीजन मेकिंग. पहली बात तो यह फाइनेंशियल स्टेटमेंट की या फाइनेंशियल डाटा की या अकाउंटिंग डाटा की जरूरत क्यों है? इट्स एंटरप्रेन्योरशिप, इट इज द बेनिफिट जनरेशन, इट इज द कमर्शियलिज्म, इट इज द बिजनेस वाइब्रेंसी. तो बिजनेस वाइब्रेंसी या प्रॉफिटेबिलिटी के लिए या बिजनेस इन्हांसमेंट के लिए जो डिसीजन मेकर है उसको एक विजिबिलिटी चाहिए अकाउंट्स की, अकाउंट डाटा की इन अ प्रॉपर शेप. तो इनका पहला एम यह है कि ऐसी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, ऐसा फाइनेंशियल डेटा, ऐसी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स दी जाएं जो कि डिसीजन मेकर के लिए मोस्ट सपोर्टिव हो, मोस्ट कंफर्टेबल हो. उसके बाद टू बी यूजफुल इन्फॉर्मेशन शुड पोजेस द फॉलोइंग क्वालिटेटिव करैक्टर्स. जब भी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी फाइनेंस की, ये करैक्टरिस्टिक उसमें जरूर होनी चाहिए. वन इज द अंडरस्टैंडेबिलिटी, उसमें अंडरस्टैंडेबिलिटी की जरूरत है, वो बड़ी क्लियर होनी चाहिए कि अंडरस्टैंडेबल हो, क्लियर हो. देन इज रेलिवेंस होनी चाहिए उसकी उस बिजनेस के साथ, उस चीज के साथ, उस फील्ड के साथ, उस बिजनेस के साथ जिसके हम स्टेटमेंट्स ले रहे हैं. फिर उसकी रिलायबिलिटी होनी चाहिए, इट शुड बी रिलायबल, ऑथेंटिकेटेड एंड इट कैन विच कैन बी ट्रस्टेड अपॉन, वेरीफाइड वन होनी चाहिए. फिर एंड पे कंपेरेबिलिटी एंड कंसिस्टेंसी, कि उसमें कंपेरेबिलिटी भी होनी चाहिए बाकी स्टेटमेंट्स के साथ और कंसिस्टेंट इन नेचर होनी चाहिए, उसका जो कल्चर है कंसिस्टेंट हो ताकि वो एक सही एंगल से वो चलता जाए. इंफॉर्मेशन मस्ट बी अंडरस्टैंडेबल बाय इट्स यूजर्स. अंडरस्टैंडेबिलिटी को ये थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रहे हैं आगे कि इन्फॉर्मेशन मस्ट बी अंडरस्टैंडेबल बाय इट्स यूजर. यूजर जो है उसको अंडरस्टैंड भी कर सके कि जी इन्फॉर्मेशन है क्या, उसको इंटरप्रेट कर सके. Users are assumed to have a reasonable comprehension of and ability to study the accounting business and economic concept needed to understand the information. User को relevant, matchable, doable information, academia knowledge otherwise भी होना चाहिए so that he can understand well the statement given or the data mentioned in the statements, financial statements. दूसरी बात है हमने की थी अभी financial input के मतलब कि वो relevance होनी चाहिए उसमें. रेलिवेंस सेज द अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन इज रेलिवेंट इफ मेक्स अ डिफरेंस इन डिसीजन. ये रेलिवेंट है अगर वो डिसीजन मेकिंग को डायरेक्टली इफेक्ट कर रही है और वो क्लैरिटी उसमें ज्यादा आ रही है और कम्युनिकेशन क्लियर है, फाइनेंशियल कम्युनिकेशन सारी. रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन हेल्प्स यूजर फोरकास्ट फ्यूचर इवेंट्स के. प्रीडिक्टिव इवेंट्स भी इनको कहते हैं, प्रिडिक्टिव वैल्यू भी कहा जाता है कि फ्यूचर इवेंट का वो पहले प्रिडिक्शन करने में उसको असिस्ट करे. और इट कन्फर्म्स आर कोरेक्ट दी प्रायर एक्सपेक्टेशन, जो कि फीडबैक वैल्यू है वो भी दे. यानी दो चीज़ें से बड़ी क्लियर आ रही हैं कि एक उसकी प्रडिक्टिव वैल्यू होनी चाहिए, प्रडिक्शन का एलिमेंट होना चाहिए उसमें, फ्यूचरिस्टिक होना चाहिए उसको, और दूसरा उसमें फीडबैक का एलिमेंट भी होना चाहिए कि उसकी फीडबैक क्या है, प्रीवियस प्रोफाइल क्या इंडिकेट कर रहा है. देन इन्फॉर्मेशन मस्ट बी अवेलेबल टू डिसीजन मेकर बिफोर इट लूजेस इट्स कैपेसिटी टू इन्फ्लुएंस दी डिसीजन. इन्फॉर्मेशन टाइमली होनी चाहिए, टाइम लाइन्स के मुताबिक होनी चाहिए, रादर दैन कि वो बाद में आए और जब बिजनेस की उसकी रेलिवेंस कम हो जाए उस वक्त उसका कोई फायदा नहीं. अगली बात हमने की थी रिलायबिलिटी की, कि रिलायबिलिटी क्या है फिनेंशियल अकाउंट्स में या फिनेंशियल स्टेटमेंट में या फिनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो एक्सटेंड की जा रही है डिसीजन मेकर को, रिलायबिलिटी से क्या मुराद ली जाती है. रिलायबिलिटी ऑफ इन्फॉर्मेशन मीन्स दैट द इन्फॉर्मेशन इज फ्री एरर एंड बायस, इट कैन बी डिपेंडेड अपॉन. यानी ये फ्री ऑफ बायस है, टेम्पर्ड नहीं है. इट्स अ अनबायस्ड प्रिंसिपल सेंटर्ड स्टेटमेंट रादर देन बायस्ड हो, पर्सनल इमोशंस हो, पर्सनल वेस्टेड इंटरेस्ट हो किसी के या किसी भी अदारे से किसी और दूसरी जगह से बायस नहीं होनी चाहिए. इट शुड बी फुली रिलायबल एंड प्योरली बेस्ड ऑन दी प्रिंसिपल्स ऑफ दी फिनांस. टू बी रिलायबल अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन मस्ट बी वेरीफाइबल. ये वेरीफाइबल भी होना चाहिए, जो भी इन्फॉर्मेशन आप लिखें, जो भी डाटा स्टेटमेंट में आए, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन में आए,
डेटा शुड हैव अ रैशनल, इसके पीछे बैक पे रिकॉर्ड होना चाहिए, आप पे लिंक और डिटेल्स पता होनी चाहिए डॉक्यूमेंटेशन में कि इसकी डिटेल्स क्या है. देयर मस्ट बी प्रूफ दैट इट इज फ्री फ्रॉम एरर एंड बायस. देयर शुड बी वेरी क्लियरली प्रूफ कि ये बनी है, फिर वेरीफाई हुई है, फिर स्पॉट चेक्स पे लगे हैं, प्लस इसको ऑथेंटिकेशन करें अकाउंट्स के लोग, सो दैट इट इज विदाउट एनी ऑब्जर्वेशन. द इंफॉर्मेशन मस्ट बी अ फेथफुल रिप्रेजेंटेशन ऑफ व्हाट इट purports to be, it must be factual. बड़ी अच्छी बात है ये लास्ट जो पॉइंट मैंने पढ़ा है कि इसकी फेथफुल रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए, बड़ी डायरेक्ट और प्रिंसिपल सेंटर्ड और फेथफुल किस्म की रिप्रेजेंटेशन जो है वो ज्यादा फोकस्ड होगी और बेहतर होगी. नो इट इज द कंपेरेबिलिटी एंड द कंसिस्टेंसी. कंपेरेबिलिटी मीन्स दैट द इंफॉर्मेशन शुड बी कंपेरेबल विद द अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन अबाउट अदर इंटरप्राइजेस, यानी बाकी इंटरप्राइज की जो स्टेटमेंट्स हैं, बाकी इंटरप्राइज की जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स इंफॉर्मेशन आई हैं उससे ये कंपेरेबल हो और उससे इन लाइन हो, रादर देन कि ये ऑल टुगेदर डाटा जो है डिफरेंट तरीके से इंटरप्रेट किया जाए और स्टेटमेंट की उसकी जो स्ट्रक्चर है वो ही डिफरेंट हो, ये नहीं होता. कंसिस्टेंसी मीन्स दैट द सेम अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स एंड मेथड्स शुड बी यूज फ्रॉम ईयर टू ईयर विद इन अ कंपनी, यानी वही प्रिंसिपल अकाउंट्स, वही मेथड, वही जो उसकी फाइनेंशियल प्रोफाइल है उसी को फॉलो करते हुए आगे स्टेटमेंट्स बने, बार बार कोई नया तरीका कार ना हो जिससे पिछले डाटे को और नए डाटे को, फाइनेंशियल डाटे को रीड करने में या कंसिस्टेंसी में उसमें कोई प्रॉब्लम्स जनरेट हो रही हो. इट इज द रिकग्निशन एंड द मेजरमेंट क्राइटेरिया पे अभी हम बात करेंगे. रिकग्निशन क्या है और मेजरमेंट क्राइटेरिया क्या है उस पर बात होगी. रिकग्निशन एंड मेजरमेंट क्राइटेरिया यूज बाई अकाउंटेंट्स टू सॉल्व प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स इंक्लूड अजम्पशंस, प्रिंसिपल्स एंड कॉन्स्टेंट्स. यानी जो रिकग्निशन है किसी भी एंट्री का, किसी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, फाइनेंशियल एक्टिविटी का, वो तीन बेसिस पे है. पहली बात अजम्पशंस, कुछ अजम्पशंस लिए जाती हैं, कुछ प्रिंसिपल्स लिए जाते हैं, कुछ कॉन्स्टेंट्स के तौर पर डिफाइन होते हैं. अजम्पशंस क्या है? अजम्पशंस प्रोवाइड अ फाउंडेशन फॉर द अकाउंटिंग प्रोसेस. फॉर एग्जाम्पल गोइंग कंसर्न है, मॉनेटरी यूनिट्स है, इकोनॉमिक एंटिटी और टाइम पीरियड है, ये हैं ऑन गोइंग अकाउंटिंग फाउंडेशंस हैं ये, कि जो टाइम क्या है, यूनिट क्या है और उसका टाइम और उसके टाइम लाइन में गोइंग कंसर्न क्या है, अनग्राउंड बिजनेस कौन सा है. प्रिंसिपल्स इंडिकेट हाउ इकोनॉमिक इवेंट शुड बी रिपोर्टेड इन अकाउंटिंग प्रोसेस. प्रिंसिपल गाइडलाइंस हैं जो बताती हैं कि मेथडोलॉजी क्या होगी उनके अकाउंट्स को पोस्ट करने में, लिखने में, उनकी प्लेसिंग डिसाइड करने में. कॉन्स्टेंट्स क्या है? दे परमिट अ कंपनी टू मॉडिफाई जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल विदाउट रिड्यूसिंग द यूजफुलनेस ऑफ द रिपोर्टेड इन्फॉर्मेशन. ये थोड़ी कॉन्स्टेंट्स हैं जो कंपनी की लिमिटेशंस भी हो सकती हैं, जनरली सम टाइम एज पर देयर सूटिंग अपनी ईजनेस के लिए कंपनी गैप्स को थोड़ा मॉडिफाई करते हैं, अमेंड करते हैं फॉर द क्लैरिटी ऑफ द फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन. अभी अगर नीचे देखें तो अजम्पशंस, प्रिंसिपल और कॉन्स्टेंट्स के थोड़े से डिटेल्स को मजीद फोकस किया गया कि कौन से एरियाज इनमें फॉल करते हैं. अजम्पशंस आर दी गोइंग कंसर्न्स, ये गोइंग कंसर्न है जो चल रहे होते हैं. मॉनेटरी यूनिट्स हैं जो रेवेन्यू जनरेट कर रही होती हैं. इकोनॉमिक एंटिटी है, इकोनॉमिक एंटिटी के तौर पे इनको लिया जाता है और टाइम पीरियड बेस्ड होते हैं टाइम पीरियड को. प्रिंसिपल्स क्या हैं? प्रिंसिपल्स ये हैं कि रेवेन्यू रिकग्निशन है, कि रेवेन्यू को रिकग्नाइज किया जाता है और सोचा जाता है कि रेवेन्यू रिकग्निशन करके कौन से ये क्रेडिट में आएगा, एक्सपेंस में आएगा, इक्विटी में आएगा, कहाँ इसकी प्लेसमेंट होगी. फिर उसकी मैचिंग है, सूटेबिलिटी के बाद मैचिंग है, फिर उसके फुल डिस्क्लोजर है, फिर उसका पूरा डिस्क्लोजर होता है, फिर उसकी कास्ट है. कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंट्स में नई चीज़ें आ जाती हैं जो गैप को आप थोड़ा बहुत मॉडिफाई करते हैं एज पर योर रिक्वायरमेंट. एक कॉस्ट बेनिफिट है और दूसरा इज मटीरियलिटी है. अभी व्हाट इज गोइंग कंसर्न, हमने शुरू में देखा था कि गोइंग कंसर्न का वर्ड हमने यूज किया कि गोइंग कंसर्न अजम्पशन क्या है. द गोइंग कंसर्न अजम्पशन अज्यूम्स दैट द इंटरप्राइज विल कंटिन्यू टू ऑपरेट इन द फोरसीएबल फ्यूचर. यानी इस अजम्पशन को, ये पहली अजम्पशन है गोइंग कंसर्न के, फोरसीएबल फ्यूचर के दौरान जो नेक्स्ट कमिंग, इट्स अ पॉजिटिव अजम्पशन आल्सो कि बिजनेस इज ऑन गोइंग, बिजनेस विल कंटिन्यू इंशाल्लाह, ये किसी फिक्स टाइम पीरियड के लिए नहीं है. इसकी इम्प्लीकेशंस क्या है? कैपिटल एसेट्स आर रिकॉर्डेड एट कॉस्ट इंस्टेड ऑफ लिक्विडेशन, वैल्यू इमोटराइजेशन इज यूज्ड एंड आइटम्स आर लेबल्ड एज करंट एंड नॉन करंट. जब आप कैपिटल एसेट्स को इक्विटी के तौर पर लेते हैं, लिक्विडेशन के तौर पर लेते हैं,
करंट एसेट और नॉन एसेट्स, नॉन करंट एसेट्स को डिफाइन करते हैं। करंट आपको बताया था मैंने विद इन वन ईयर जो होते हैं वो करंट होते हैं, नॉन करंट होते हैं मोर देन वन ईयर टेंजिबल एंड टेंजिबल आइटम्स, तो इनको भी गोइंग कंसर्न के तौर पे लिया जाता है और इनकी वो वैल्यू के तौर पे उसको किया जाता है। और इट इज अंडरस्टूड विद द ऑब्जर्वेशन दैट कि जी बिजनेस इज गोइंग टू कंटिन्यू और उसमें कंसिस्टेंसी है। देन इज द मॉनिटरी यूनिट अजम्पशन, ये दूसरी अजम्पशन थी विच इज नोन एज द मॉनिटरी यूनिट अजम्पशन। मॉनिटरी यूनिट अजम्पशन में द मॉनिटरी यूनिट अजम्पशन स्टेट्स दैट ओनली ट्रांजेक्शन डाटा कैपेबल ऑफ बींग एक्सप्रेस्ड इन टर्म्स ऑफ मनी शुड बी इंक्लूडेड इन द अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स ऑफ द इकॉनमी इकोनॉमिक एंटिटी। यानी ये वो डाटा है ट्रांजेक्शन डाटा जो कि इन टर्म्स ऑफ मनी, जो मनी के तौर पर जो करेंसी के तौर पर रिफ्लेक्ट हो सके वही डाटा होना चाहिए। इट ऑल्सो अज्यूम्स यूनिट ऑफ मेजर दैट इज डॉलर्स रिमेन्स सफिशेंटली स्टेबल ओवर टाइम, ये अज्यूम करती है कि डॉलर वुड बी स्टेबल एंड इग्नोर्स इन्फ्लेटरी एंड डिफ्लेटरी इफेक्ट, इन्फ्लेटरी और डिफ्लेटरी इफेक्ट्स को ये इग्नोर करती है। फॉर एग्जाम्पल कस्टमर सेटिस्फेक्शन को जब आप देखते हैं शुड नॉट बी इंक्लूडेड इन अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स, ये अकाउंटिंग रिकॉर्ड में कस्टमर सेटिस्फेक्शन जो इंटेंजिबल है ये नहीं आएगा क्योंकि हमने ऊपर देख लिया है कि ओनली दी करेंसी आर दी मनी, मनी ओरिएंटेड ही ट्रांजेक्शन को देखा जाता है। देन दी परसेंटेज ऑफ इंटरनेशनल एम्प्लाइज सैलरीज पेड, जो इंटरनेशनल एम्प्लाइज की सैलरीज पे हुई हैं उसकी परसेंटेज शुड बी इंक्लूडेड इन अकाउंटिंग रिकॉर्ड्स, वो इसलिए रिकॉर्ड की जानी चाहिए कि इट इज अ करेंसी, इट्स अ मनी बीइंग पेड। सो कस्टमर सेटिस्फेक्शन इज इंटेंजिबल, वो क्वालिटी की चीज़ है, वो मनी में नहीं ट्रांसलेट हो सकती तो उसको नहीं होना चाहिए। और जो सैलरीज हैं इट्स अ टेंजिबल पेमेंट जो कि है को इसको उसमें आना चाहिए। अगली बात है इकोनॉमिक एंटिटी अजम्पशन, इसकी बात हो रही है दी इकोनॉमिक एंटिटी अजम्पशन की बात हो रही है। इट स्टेट्स दैट इकोनॉमिक इवेंट्स कैन बी आइडेंटिफाइड विद अ पर्टिकुलर यूनिट ऑफ अकाउंटेबिलिटी, इकोनॉमिक इवेंट कोई भी हो किसी भी यूनिट ऑफ अकाउंटेबिलिटी से वो किया जाएगा, उसको काउंट किया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल हार्वेस्ट एक्टिविटीज कैन बी डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम दोज ऑफ अदर फूड सर्विसेज सच एज स्विस चैलेट, ये डिफरेंट एक्टिविटीज जो हैं इकोनॉमिक एक्टिविटीज जिसमें इन्वॉल्व हो उसके लिहाज से इसको देखा जाता है। दी टाइम पीरियड एजम्पशन, ये अगली एजम्पशन है। टाइम पीरियड एजम्पशन में हम देते हैं मंथ्स, क्वार्टर्स, ईयर्स, फाइव ईयर्स, टेन ईयर्स। तो इट सेज द टाइम पीरियड एजम्पशन स्टेट्स दैट द इकोनॉमिक लाइफ ऑफ बिजनेस कैन बी डिवाइडेड इनटू आर्टिफिशियल टाइम पीरियड्स, जो पर्टिकुलर बिजनेस है उसको स्टडी किया जाता है उसके प्रोफाइल को फॉर अ फिक्स टाइम, लेट्स ए क्वार्टरली, एनुअली, सिक्स मंथली, फाइव ईयरली, टेन ईयरली, डेकेड वाइज। तो उसकी इस अजम्पशन में, ये दोबारा मैं आपके लिए रिपीट कर देता हूँ, द टाइम अजम्पशन स्टेट्स दैट द इकोनॉमिक लाइफ ऑफ बिजनेस कैन बी डिवाइडेड इनटू आर्टिफिशियल टाइम पीरियड्स, के किसी भी बिजनेस की जो लाइफ आर्टिफिशियल टाइम इंटरवल में तकसीम की जा सकती है। फॉर एग्जांपल मंथ्स हैं, क्वार्टर्स हैं और ईयर्स हैं। देन द रेवन्यू रिकग्निशन प्रिंसिपल, रेवन्यू रिकग्निशन प्रिंसिपल सेज दैट रेवन्यू शुड बी रिकग्नाइज इन द अकाउंटिंग पीरियड इन विच इट इज अर्नड, ये बहुत बेसिक प्रिंसिपल है सारी स्टेटमेंट्स का, सारी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन का, ट्रांजेक्शन का। द रेवन्यू रिकग्निशन प्रिंसिपल सेज दैट रेवन्यू शुड बी रिकग्नाइज इन द अकाउंटिंग पीरियड इन विच इट इज अर्नड, जिस पीरियड में अर्न हुआ है उसी पीरियड में रेवन्यू को रिकग्नाइज किया जाना चाहिए। प्रोडक्शन सेल्स एसेंशियली कम्प्लीट, जो ये प्रोडक्शन हैं सेल्स हैं वो एसेंशियली उनकी कम्प्लीशन भी देखी जाती है। रेवन्यूज मेजरेबल जो है उनको देखा जाता है, कलेक्शन रीजनेबली अशोर्ड है और एक्सपेंस डिटरमिंड है, जो कि एक्सपेंस है वो डिटरमिनेबल हैं कि उनको डिटरमिन किया जा सकता है कि क्या एक्सपेंस आ रहे हैं। रेवेन्यू कैन बी रिकग्नाइज्ड, जैसे अगला पॉइंट है कि इसकी एग्जम्पशन एट अ सेल पॉइंट, पॉइंट ऑफ सेल पे रिकग्नाइज हो सकता है। इट इज ड्यूरिंग द प्रोडक्शन द रेवेन्यू कैन बी एस्टिमेटेड रिकग्नाइज्ड, एट द कंप्लीशन ऑफ प्रोडक्शन एंड प्रोडक्ट का भी हो सकता है, एंड ऑफ प्रोडक्शन जो है एट द कंप्लीशन ऑफ द प्रोडक्शन एंड अपॉन द कलेक्शन ऑफ कैश, पास केसेस में कलेक्शन जब कैश की हो जाती है उस वक्त भी किया जाता है। परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड ऑफ रेवेन्यू रिकग्निशन, इट इज द परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड विच इज ऑफ द रेवेन्यू रिकग्निशन का परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड का ये क्या चीज है, इसकी थोड़ी डिटेल्स आपकी कंसेप्चुअली आपसे शेयर कर लेते हैं। द परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन मेथड रिकग्नाइजेस रेवेन्यू एंड इनकम ऑन द बेसिस ऑफ रीजनेबल एस्टिमेट ऑफ द प्रोजेक्ट्स
प्रोग्रेस टूवर्ड द कम्प्लीशन, ये प्रोजेक्ट की कम्प्लीशन को, उसकी प्रोग्रेस को, उसकी रोड मैप को कुछ रिलेट कर दिया जाता है परसेंटेज ऑफ कम्प्लीशन के बेसिस पे, उसको फिर मोनेटाइज कर लिया जाता है उस लिहाज से. और प्रोजेक्ट प्रोग्रेस टूवर्ड्स कम्प्लीशन इज मेजर्ड बाई कंपेयरिंग द कॉस्ट इनकर्ड इन अ ईयर टू द एस्टिमेटेड कॉस्ट इन द एंटायर प्रोजेक्ट. पर ईयर क्या कास्ट आएगी और पूरे प्रोजेक्ट के क्या कास्ट आएगी, उसको फिर डिवाइड करके हर पर्टिकुलर डेकेड का, पर्टिकुलर टाइम पीरियड का ये निकाला जा सकता है इफेक्ट. ये स्लाइड जो शो कर रही है, दिस इज फॉर्मूला फॉर द रिकग्निशन रेवेन्यू इन द परसेंटेज ऑफ कम्प्लीशन मेथड. परसेंटेज ऑफ कम्प्लीशन मेथड की हमने बात की थी कि किस तरीके से ये डिटरमेंट किया जा सकता है. फॉर एग्जांपल, पहले केस में कॉस्ट इंकर्ड जो कि करंट पीरियड की कॉस्ट इंकर्ड है, उसके बाद टोटल कॉस्ट जो एस्टिमेटेड थी इस पे इसको डिवाइड कर देते हैं टोटल, देन इट बिकम्स इक्वल टू द परसेंट कंप्लीटेड एक करंट पीरियड, जो कि परसेंटेज कंप्लीट कॉस्ट इंकर्ड डिवाइडेड बाय द टोटल एस्टिमेटेड कॉस्ट, देन इज द परसेंट कंप्लीटेड, जो भी परसेंट कंप्लीटेड निकली है प्रीवियस इक्वेशन से, उसको जब टोटल रेवेन्यू से आपने मल्टीप्लाई किया, द रेवेन्यू रिकनाइज्ड आ गया, करंट पीरियड का रेवेन्यू रिकनाइज्ड जो है वो इससे सरफेस हो गया. द कॉस्ट इंकर्ड इन द करंट पीरियड आर देन सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम द रेवेन्यू रिकनाइज्ड ड्यूरिंग द करंट पीरियड टू अराइव एट द ग्रॉस प्रॉफिट. बेसिकली द कॉस्ट इंकर्ड इन द करंट पीरियड, जो भी करंट पीरियड पे कॉस्ट आई, और देन सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम द रेवेन्यू रिकनाइज, जो भी रेवेन्यू रिकनाइज था उससे अगर इसको माइनस करें हम ड्यूरिंग द करंट पीरियड उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, तो ग्रॉस प्रॉफिट पे जो है वो उसका आ जाता है जो डिफरेंस है इन दोनों का. इंस्टॉलमेंट मेथड ऑफ रेवेन्यू रिकग्निशन, दिस इंस्टॉलमेंट मेथड फॉर द रेवेन्यू रिकग्निशन, इसकी एक्सप्लेनेशन आगे हम शेयर करते हैं. द कैश बेसिस इज जनरली यूज्ड ओनली व्हेन इट इज डिफिकल्ट टू डिटरमिन द रेवेन्यू अमाउंट एट द टाइम ऑफ क्रेडिट सेल बिकॉज कलेक्शन इज सो अनसर्टन. वो कह रहे हैं जी द कैश बेसिस इज जनरली यूज्ड, ये आमतौर पर कैश बेसिस पे किया जाता है, व्हेन इट इज डिफिकल्ट टू डिटरमिन द रेवेन्यू अमाउंट एट द टाइम ऑफ क्रेडिट सेल बिकॉज कलेक्शन इज सो अनसर्टन. इंस्टॉलमेंट मेथड जो है, द इंस्टॉलमेंट मेथड की जरूरत क्यों आई, पहली बुलेट ने यह शो किया हमें, द इंस्टॉलमेंट मेथड विच यूजेस द कैश बेसिस इज अ पॉपुलर अप्रोच टू रेवेन्यू रिकग्निशन. ये कैश बेसिस को यूज करता है जो इंस्टॉलमेंट मेथड है. अंडर द इंस्टॉलमेंट मेथड ग्रॉस प्रॉफिट इज रिकग्नाइज्ड इन द पीरियड इन विच द कैश इज कलेक्टेड. तो इंस्टॉलमेंट मेथड में ग्रॉस प्रॉफिट इज रिकग्नाइज्ड इन द पीरियड इन विच द कैश इज कलेक्टेड. ग्रॉस प्रॉफिट जो है उसी पीरियड का देखा जाता है जिस पीरियड का कैश कलेक्ट किया गया हो. यह है ग्रॉस प्रॉफिट फार्मूला इंस्टॉलमेंट मेथड में. ग्रॉस प्रॉफिट फार्मूला क्या है उसकी बात हो रही है. अंडर द इंस्टॉलमेंट मेथड ईच कैश कलेक्शन फ्रॉम अ कस्टमर कंसिस्ट ऑफ अ पार्शियल रिकवरी ऑफ द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड. पार्शियल रिकवरी ऑफ द कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड की पार्शियल रिकवरी होती है, एंड अ पार्शियल ग्रॉस प्रॉफिट फ्रॉम द सेल. पार्शियल ग्रॉस प्रॉफिट फ्रॉम द सेल, इन दोनों को देखा जाता है. द फार्मूला रिकग्नाइज ग्रॉस प्रॉफिट इज शोन बिलो. ग्रॉस प्रॉफिट डिवाइडेड बाय सेल रेवेन्यू इज इक्वल टू द ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन. यानी ग्रॉस प्रॉफिट को जब हम डिवाइड करें सेल रेवेन्यू पे तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन आ जाएगा. फिर ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं कैश कलेक्शन फार्मूला फ्रॉम कस्टमर, जो कि कैश कलेक्शन कस्टमर से हुई है, देन इट बिकम्स इक्वल टू द ग्रॉस प्रॉफिट रिकग्नाइज्ड ड्यूरिंग दैट पर्टिकुलर पीरियड. सो आई रिपीट फॉर यू कि ग्रॉस प्रॉफिट डिवाइडेड बाय सेल रेवेन्यू बिकम्स द ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन. ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन को जब हम मल्टीप्लाई कर देते हैं कैश कलेक्शन से कस्टमर से, कैश कलेक्टेड फ्रॉम द कस्टमर ऑब्वियसली, तो इट बिकम्स इक्वल टू द ग्रॉस प्रॉफिट रिकग्नाइज्ड ड्यूरिंग द पीरियड. मैचिंग प्रिंसिपल अगली चीज है. व्हाट इज मैचिंग प्रिंसिपल. एक्सपेंस रिकग्निशन इज ट्रेडिशनली टाइड टू रेवेन्यू रिकग्निशन, जो कि रेवेन्यू रिकग्निशन के साथ है, रिकग्निशन जो एक्सपेंस की भी लाइकवाइज. दिस प्रैक्टिस रेफर टू एज द मैचिंग प्रिंसिपल्स. जब भी एक्सपेंस को रिकग्नाइज किया जाएगा तो इसको ट्रेडिशनली रेवेन्यू रिकग्निशन के साथ इन लिंकअप किया गया, और इस प्रैक्टिस को दिस रेफर टू एज द मैचिंग प्रिंसिपल. इट डिक्टेट्स दैट एक्सपेंसेस बी मैच विद रेवेन्यूज. ये डिक्टेट करता है ये फार्मूला, ये प्रिंसिपल, कि जी रेवेन्यूज और एक्सपेंस को हमेशा मैचेबल स्टेट में रखना है. इन द पीरियड विद एफर्ट्स विच एफर्ट्स आर एक्सपेंडेड टू जनरेट द रेवेन्यू, उसी पीरियड के दौरान जिसमें रेवेन्यू जनरेट हुए. सो आई रिपीट फॉर यू द मैचिंग प्रिंसिपल एफर्ट डिक्टेट्स दैट एक्सपेंस बी मैच विद द रेवेन्यूज इन द पीरियड इन विच एफर्ट्स आर एक्सपेंडेड टू जनरेट रेवेन्यू,
उस पीरियड में रेवेन्यू जनरेट होता है, उसके साथ जो एक्सपेंस हैं वो भी उनको भी आप एक्सपेंस को भी मैचिंग के तौर पे उसमें एंट्री उनकी डेबिट में करेंगे। मैचिंग प्रिंसिपल, दी एक्सपायर्ड कॉस्ट आर कॉस्ट दैट विल जनरेट रेवेन्यूज ओनली इन द करंट पीरियड एंड आर देयरफॉर रिपोर्टेड एज ओपनिंग एक्सपेंस ऑन द इनकम स्टेटमेंट। एक्सपायर्ड कास्ट होती है एक स्टेटमेंट के तौर पे एक टर्म यूज होती है, तो ये क्या है, दीज आर द कास्ट दैट विल जनरेट रेवेन्यू ओनली इन द करंट पीरियड, जो कि करंट पीरियड के लिए होती है एंड आर देयरफॉर रिपोर्टेड एज ऑपरेटिंग एक्सपेंस। जो ऑपरेटिंग एक्सपेंस पे कास्ट आती है उनको एक्सपायर्ड कास्ट के नाम से भी इनको मैचेबल तरीके से मैचिंग प्रिंसिपल के तहत इनको पोस्ट किया जाता है, डॉक्यूमेंट किया जाता है। दिस अनएक्सपायर्ड कास्ट का रेफरेंस, अनएक्सपायर्ड कास्ट वो होती है जो रहती है एसेट्स के तौर पर उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है। एकेडमिकली हम इनको कहते हैं अनएक्सपायर्ड कास्ट आर कास्ट दैट विल जनरेट रेवेन्यू इन फ्यूचर अकाउंटिंग पीरियड्स एंड आर रिकॉग्नाइज्ड एज एसेट, जो कि फ्यूचर में भी अकाउंट्स को जनरेट करती रहती है। मैचिंग प्रिंसिपल, अनएक्सपायर्ड कास्ट बिकम एक्सपेंसिव थ्रू, यानी हमने बात की थी अनएक्सपायर्ड कास्ट को एक्सपेंस के तौर पर क्यों लिया, क्या क्या उसकी टाइप्स हैं। वन इज दी कास्ट ऑफ गुड सोल्ड, कास्ट ऑफ गुड सोल्ड से कास्ट कैरिड एज मर्चेंडाइज इन्वेंट्री आर एक्सपेंस एज कास्ट ऑफ गुड सोल्ड इन द पीरियड व्हेन द सेल अकर्स, सो देयर इज अ डायरेक्ट मैचिंग ऑफ एक्सपेंस विद द रेवेन्यूज। देयर इज ऑपरेटिंग एक्सपेंस, इट इज अनएक्सपायर्ड कास्ट बिकम ऑपरेटिंग एक्सपेंस थ्रू यूज ऑफ कंजप्शन और थ्रू द पैसेज ऑफ टाइम, जो कि ऑपरेटिंग है जो पैसेज ऑफ टाइम में ड्यूरिंग यूज हुई है उनको भी अनएक्सपायर्ड कास्ट के तौर पर लिया जाता है, कंज्यूम किया जाता है उस प्रोसेस के रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, उस प्रोडक्ट के वक्त उस सर्विस के मतलब एंड प्रोडक्ट के लिए, तो उनको प्रॉपर तरीके से ऑपरेटिंग एक्सपेंस भी कहा जाता है। दैट इज अ फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल, देयर इज अ फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल, कंसेप्चुअली एकेडमिकली फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल क्या से कहता है, द फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल रिक्वायर्स दैट सर्कमस्टांसेस एंड इवेंट्स दैट मेक अ डिफरेंस टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट यूजर्स बी डिस्क्लोज्ड, यानी फाइनेंशियल यूजर को, डिसीजन मेकर्स को, स्टेक होल्डर्स को, जिन एनवायरमेंट में फाइनेंशियल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल है, जिन एनवायरमेंट में ऑपरेट करें वो भी डिस्क्लोज होनी चाहिए पूरी। कंप्लायंस विद द फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल इज अकम्प्लिश थ्रू द डाटा इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो कि डाटा है प्रॉपर वो एंट्री हो, द नोट्स दैट अकॉम्पनी ऑफ द स्टेटमेंट, जो कि नोट्स हैं उस कंपनी के जो साथ साथ बीच में डिफरेंट एक्सपेंडिचर्स के आ रहे हैं, द समरी ऑफ सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग पॉलिसीज इज यूजुअली द फर्स्ट नोट टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट, द समरी ऑफ सिग्निफिकेंट अकाउंटिंग पॉलिसीज, जो उनकी अकाउंटिंग पॉलिसी है वो सबसे ऊपर रखी जाती है एज अ प्रिंसिपल ऑफ द फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल के तहत इसको रखा जाता है। अभी हम बात करते हैं जी कॉस्ट प्रिंसिपल की, व्हाट इज कॉस्ट प्रिंसिपल। कॉस्ट प्रिंसिपल डिक्टेट्स दैट द एसेट्स आर रिकॉर्डेड एट देयर हिस्टोरिक कॉस्ट, पहली बात है इस प्रिंसिपल के तहत एसेट्स जो हैं हिस्टोरिक कॉस्ट के तो के तहत हम उनको लिखा जाता है, डॉक्यूमेंट किया जाता है। द कास्ट इज यूज बिकॉज इट्स बोथ रेलिवेंट एंड रिलायबल, कास्ट को इसलिए किया जाता है कि ये रेलिवेंट भी होती है, हमने शुरू में प्रिंसिपल देखा था, और रिलायबल भी होती है, इट इज ट्रांसलेटेड इनटू अ कास्ट। द कास्ट इज रेलिवेंट बिकॉज इट इज रिप्रेजेंट द प्राइस पेड, द एसेट्स सेक्रीफाइस्ड आर द कमिटमेंट मेड एट द डेट ऑफ एक्विजिशन, जो भी प्राइस पे की गई, एसेट लिए गए, एक्सपेंस किया गया, कुर्बानी दी गई, मैन पावर की, स्किल पावर की, रॉ मटेरियल की, वो प्रॉपर तरीके से रिकॉग्नाइज होती है। द कॉस्ट इज रिलायबल बिकॉज इट इज ऑब्जेक्टिवली मेजरेबल, फैक्चुअल एंड वेरीफाइबल, ये रिलायबल है कि मेजरेबल भी है, फैक्चुअल भी है, और ऑन ग्राउंड भी एग्जिस्ट करती है। देन द कंस्ट्रेंट्स इन द अकाउंटिंग, कंस्ट्रेंट्स परमिट अ कंपनी टू मॉडिफाई जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल विदाउट रिड्यूसिंग द यूजफुलनेस ऑफ द रिपोर्टेड इन्फॉर्मेशन, वो हमने शुरू में बात की थी कि थोड़े गैप्स को मॉडिफाई कर लेती है कंपनी अपने इंटरेस्ट के लिहाज से, अपनी ईज के लिहाज से, अपने कंफर्ट के लिहाज से, येट रिमेनिंग विद द बाउंड्रीज ऑफ द अकाउंटिंग बेसिक रूल्स। द कंस्ट्रेंट्स आर कॉस्ट बेनिफिट एंड मटेरियलिटी, कॉस्ट बेनिफिट मींस दैट द वैल्यू ऑफ इंफॉर्मेशन शुड बी ग्रेटर देन द कॉस्ट प्रोवाइडिंग इट, यानी जो वैल्यू है किसी प्रोडक्ट की एंड प्रोडक्ट की उसकी ज्यादा होनी चाहिए देन द इनपुट हैज टेकन टू ब्रिंग दैट कॉस्ट इन द एंड यूज, सो कॉस्ट बेनिफिट के तौर पर है। और देन द मटेरियलिटी क्या है, रिलेट्स टू एन आइटम्स इम्पैक्ट ऑन फर्म्स ओवरऑल फाइनेंशियल कंडीशंस एंड ऑपरेशंस, इट रिलेट्स टू एन आइटम्स इम्पैक्ट मटेरियलिटी ऑन अ फर्म्स ओवरऑल फाइनेंशियल कंडीशन एंड ऑपरेशंस, उसके मौके पे उसको कर दिया। अभी हम कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क की दोबारा शुरू करते हैं, कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क की समरी पे आते हैं।
देन दी ऑब्जेक्टिव एंड फाइनेंशियल रिपोर्टिंग. ऑब्जेक्टिव से अगर आप देखें तो क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स ऑफ दी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन आता है, फिर रिकग्निशन एंड मेजरमेंट क्राइटेरिया आता है, फिर ये नीचे अजम्पशंस भी आते हैं, प्रिंसिपल्स भी आते हैं और कंस्ट्रेंट्स भी आते हैं. दूसरी साइड जो है उसको उसके है एलिमेंट्स ऑफ दी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को भी पैरेलल एलिमेंट है उसका, और उससे भी रिकग्निशन एंड मेजरमेंट क्राइटेरिया पे आते हैं और देन फिर उसकी जो सपोर्ट है नीचे अजम्पशंस हैं, प्रिंसिपल्स हैं और कंस्ट्रेंट्स हैं. IFRS वर्सेस US GAAP, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स IFRS इनको कहा जाता है. वीजा वेज इनको हम कंपेयर करते हैं US जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स GAAP. व्हाट डज इट मीन फॉर यू, हम इसको से क्या मतलब लेते हैं, हमारी क्या अंडरस्टैंडिंग है, उस पर हम बात करेंगे. वन इज कन्वर्जेंस, डिक्शनरी डेफिनेशन क्या है, कन्वर्जेंस मीन्स टू टेंड आर रिमूव टूवर्ड्स अ कॉमन पॉइंट आर रिजल्ट. कन्वर्जेंस है कि कोशिश करना, एफर्ट करना और मूविंग टूवर्ड्स अ कॉमन पॉइंट आर रिजल्ट एंड रिजल्ट की तरफ. गोल क्या है, गोल है कंपेरेबिलिटी एंड कंसिस्टेंसी. गोल यह है कि इन दोनों को कंपेयर भी हो सकें और इनमें कंसिस्टेंसी भी हो, इनमें एक पेज पे भी हो और इनमें इंटरचेंजेबिलिटी भी हो. कॉमन ट्रेड्स ऑफ बोथ IFRS एंड GAAP. रूल्स आर गाइडलाइंस इशूड टू असिस्ट इन प्रिपेयरिंग एंड इशूइंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट फॉर यूज बाय द रेगुलेटरी बॉडी, इन्वेस्टर्स एंड अदर इंटरेस्टेड पार्टीज. एनालॉजी ऑफ बोथ आर यूज बाय द कंसेंसस ऑफ एजुकेटेड एंड एक्सपर्ट इंडिविजुअल्स इन अकाउंटिंग हु आर अपॉइंटेड टू अ बोर्ड. होल्ड हियरिंग्स, कमेंट्स फ्रॉम ऑडिटर्स, यूजर्स आर वेलकम. इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है और फिर दूसरा फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है, वो ये दोनों ऑपरेट करते हैं उसमें. इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स इसकी बात करते हैं. वर्ल्ड मार्केट्स आर इंटरवेंट, यानी अकाउंटिंग स्टैंडर्ड में वर्ल्ड मार्केट ग्लोबली या ग्लोबल विलेज बन गया है. लाइक एज फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन इकोनॉमिक एक्टिविटी इज नंबर वन है ग्लोबली. द इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड IASB हैज मोर देन 150 मेंबर अकाउंटिंग ऑर्गेनाइजेशन रिप्रेजेंटिंग फ्रॉम मोर देन 110 कंट्रीज. तो 110 कंट्रीज के करीब तकरीबन लोग डिफरेंट इस पे मेंबर्स हैं और 150 से ज्यादा मेंबर्स हैं जो इनके अकाउंटिंग के मेंबर्स हैं और 110 कंट्रीज की रिप्रेजेंटेशन है ये. IASB हैज इशूड ओवर 40 इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स टू ऑब्टेन यूनिफॉर्मिटी इन इंटरनेशनल अकाउंटिंग प्रैक्टिसेस. इन्होंने 40 के करीब इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स इशू किए सो दैट दीज 110 कंट्रीज और दीज 150 मेंबर्स आर ऑन वन पेज. बात हो रही थी कि हु इज यूजिंग IFRS. अगर इंटरनेशनल अकाउंटिंग बोर्ड चल रहा है तो IFRS क्या है, क्या इसकी क्या नीड हुई, क्या आजकल इसकी क्या रीजन क्या है. 12,000 कंपनीज इन ऑलमोस्ट 110 कंपनीज हैव अडॉप्टेड IFRS. 2005 यूरोपियन यूनियन EU बिगेन टू रिक्वायर दी IFRS ऑन इट्स मेंबर स्टेट हुज सिक्योरिटीज आर लिस्टेड इन यूरोपियन यूनियन रेगुलेटेड स्टॉक एक्सचेंज लंदन पेरिस एक्सेट्रा टू प्रिपेयर इट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. बेसिकली यूरोपियन यूनियन ने पहले अपनी कंट्रीज को लिया और करंटली 12,000 के करीब कंपनीज हैं जो कि 110 मेंबर्स की 110 कंट्रीज की हैं, इन्होंने अडेप्ट किया IFRS. सम मेजर डिफरेंस बिटवीन US GAAP एंड IFRS. GAAP का US वाले स्पॉन्सर्ड हैं, IFRS के यूरोपियन यूनियन स्पॉन्सर है. IFRS स्टैंडर्ड्स पब्लिश इज ओनली बुक अबाउट 2 inches थिक. देयर आर 141 IAS एंड 8 IFRS स्टैंडर्ड पब्लिश. ये छोटी बुक है और 41 स्टैंडर्ड्स इन्होंने दिए हैं. US GAAP इज इन 3 बुक्स अबाउट 9 inches थिक एंड डजंट इंक्लूड ऑल द अथॉरिटेटिव लिटरेचर्स. FASB स्टैंडर्ड्स आर ओवर 170 इशूड. प्रिंसिपल्स आर यूज फॉर द IFRS. रूल्स एंड अदर इंटरप्रिटेशन आर यूज इन द GAAP. बैलेंस शीट प्रेजेंटेशन डिफरेंस क्या है इन दोनों में. लॉन्ग टर्म एसेट्स एंड लाइबिलिटीज आर लिस्टेड फर्स्ट ऑन IFRS स्टेटमेंट्स. पहले जो लॉन्ग टर्म बिजनेस रूल्स हैं स्टेटमेंट्स हैं IFRS के तहत की जाती हैं और GAAP स्टेटमेंट्स स्टार्ट्स विद द करंट एसेट्स एंड लाइबिलिटीज स्लाइड. राइट अप ऑफ एसेट्स ड्यू टू एप्रिसिएशन इज अलाउड फॉर IFRS. यानी एसेट्स का जो राइट अप है वो भी IFRS के तहत ही शो किया जाता है, जो एसेट्स का राइट अप है. एंड इंटेंजिबल्स इंपेयरमेंट टेस्ट इज डिफरेंट, ये अलग किया जाता है. व्हाट डज इट मीन टू बिजनेस, हम ये सारी बात कर रहे हैं कि IFRS
कि ये 41 रूल्स हैं, यूएस गैप वालों के भी 170 प्लस के करीब रूल्स हैं, फिर वो दोनों अप्लाई करते हैं डिफरेंट अकाउंटिंग स्टेटमेंट्स, इनकी बिजनेस पे क्या इम्प्लीकेशन है उस पर हम बात करते हैं। हाउ डज इट अफेक्ट टैक्स स्ट्रक्चर एंड फाइनेंशियल 48 एंड शेड्यूल M3 मस्ट बी कम्प्लीटेड। वट डज इट फॉर मैनेजमेंट रिपोर्टिंग सिस्टम एंड फाइनेंशियल अकाउंटिंग सिस्टम। वट डज द न्यू इंडस्ट्री मेजरमेंट आर इंडिकेटर्स। वट हैपन्स टू PCAOB रिक्वायरमेंट फॉर Sarbanes Oxley Act of 2002, was it waste of time and energy? Will IFRS assist in getting a firm strategic competitive advantage over other firms? ये सारे सवाल हैं कि बिजनेस पे ये किस तरह बैट करेंगे। What does it mean to business? What does it do to the tax planning and tax deferred liabilities and assets on the balance sheet? ये different gaps हैं जो still they are need to be filled. And what about the investor relationships explaining the inconsistencies between the years then implemented? What will be required to be restated, that is educating them? Iske liye kya chahiye hoga? Cost of training of the company personnel on the new standards, pass it on to the customers, ye bhi cost of training bhi isme count hogi. Discussing with the banks over the debit covenants and the affect them on the loans pe, business pe, transactions pe iska effect aayega, wo bhi hai. हार्मोनाइजेशन एफर्ट्स की बात हो रही थी, तो हार्मोनाइजेशन एफर्ट्स में ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सी इन्वॉल्व हैं? एक तो है यूनाइटेड नेशन, यूरोपियन यूनियन भी इसमें इन्वॉल्व है, फिर इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ द सिक्योरिटी कमीशन IOSCO भी कहा जाता है, वो इन्वॉल्व है, फिर इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ अकाउंट्स IFAC जो अभी हमने पढ़ा है उस पर बात की है वो भी है, और IASB एंड FASB वो भी इन्वॉल्व है, और एसोसिएशन ऑफ द साउथ ईस्ट एशियन नेशन ASEAN भी इसमें इन्वॉल्व है कि यारी सारी की सारी हार्मोनाइजेशन एफर्ट्स में अकाउंट्स के सिलसिले में इनको एक पेज पे आना चाहिए। प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच टू अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेटिंग। प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच क्या होनी चाहिए जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड सेटिंग के लिए? इट रिप्रेजेंट्स अ कंट्रास्ट टू अ रूल्स बेस्ड अप्रोच। ये रूल बेस्ड अप्रोच के साथ एक कंट्रास्ट है। अटेम्प्ट टू लिमिट एडिशनल अकाउंटिंग गाइडलाइंस। एडिशनल अकाउंटिंग गाइडलाइंस जितनी है FASB EAT इंटरप्रिटेशन उनको थोड़ा लिमिट हो जाएगा। एंड इट इज डिजाइन टू एनकरेज प्रोफेशनल जजमेंट एंड डिस्करेज ओवर रिलायंस ऑन डिटेल्ड रूल्स। ये बेसिकली ज्यादा इसका जो फोकस है, जो इसका ज्यादा लोड है, प्रेशर है, वो उसको प्रोफेशनल जजमेंट पे डाला जाए रादर देन के रूल ही फॉलो किए जाए और रूल को ही हार्मोनाइज करने के चक्कर में पड़ा जाए। IASB फ्रेमवर्क, इट प्रोवाइड द बेसिस फॉर द फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रेजेंटेड इन अकॉर्डेंस विद द IFRS, सिमिलर टू द रिलेशनशिप बिटवीन US GAAP। जिस तरह US GAAP का रिलेशनशिप है, इसी तरह IASB का रिलेशनशिप है IFRS के साथ। फाइनेंशियल स्टेटमेंट एंड द FASB कंसेप्चुअल फ्रेमवर्क बेस में देखा जाता है। द ऑब्जेक्टिव एंड अंडरलाइंग अजम्पशन ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स IASB फ्रेमवर्क। क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द इन्फॉर्मेशन वो देखा जाता है। डेफिनेशन रिकग्निशन एंड मेजरमेंट ऑफ द एलिमेंट्स इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट। फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डेफिनेशन रिकग्निशन और मेजरमेंट ऑफ द एलिमेंट्स इन द फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स उनको देखा जाता है। कॉन्सेप्ट्स ऑफ कैपिटल मेंटेनेंस, कैपिटल मेंटेनेंस के कॉन्सेप्ट्स को भी इन व्यू रखा जाता है। IASB फ्रेमवर्क और IFRS की बात हो रही है, तो क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इन्फॉर्मेशन क्या है? अंडरस्टैंडेबिलिटी है। इट शुड बी अंडरस्टैंडेबल टू पीपल विद रीजनेबल फाइनेंशियल नॉलेज। पहली बात तो यह है कि IASB इट शुड बी अंडरस्टैंडेबिलिटी होनी चाहिए जो रीजनेबल फाइनेंशियल नॉलेज के साथ है उनके लिए। सेकेंड इसका फ्रेमवर्क है कंपेरेबिलिटी हो, अलाउज फॉर द मीनिंगफुल कंपेरिजन टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ प्रीवियस पीरियड्स एंड अदर कंपनीज। पिछले पीरियड्स और अदर कंपनीज की फाइनेंशियल स्टेटमेंट के साथ भी ये कंपेरेबल हो। देन इट शुड हैव द रेलिवेंस, जो कि उसकी रेलिवेंस है क्वालिटेटिव करेक्टरिस्टिक्स ऑफ इन्फॉर्मेशन के लिहाज से उसकी रेलिवेंस हो। रेलिवेंस में क्या चीज, रेलिवेंस से क्या मुराद है? इट शुड बी यूजफुल फॉर मेकिंग प्रेडिक्शंस, प्रेडिक्शन के लिए अच्छी ठीक हो, एक स्ट्रांग बेसिस देती हो, एंड कंफर्मिंग एग्जिस्टिंग एक्सपेक्टेशंस, जो भी एग्जिस्टिंग एक्सपेक्टेशंस है उनको भी ये कन्फर्म करती हो। फिर इज दी रिलायबिलिटी, रिलायबिलिटी होनी चाहिए, फ्री फ्रॉम बायस हो, न्यूट्रल हो, प्रिंसिपल सेंटर्ड हो, इन पार्शल हो, एंड रिप्रेजेंट दैट विच इज क्लेम्स टू रिप्रेजेंट, जो क्लेम कर रही हो रिप्रेजेंटेशन उसकी ट्रू वेरीफाइबल इन पार्शल रिप्रेजेंटेशन एक्सटेंड कर रही हो। दिस इज ऑल्सो नोन एज द रिप्रेजेंटेशनल फेथफुलनेस।
एलिमेंट्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, इसकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्या होनी चाहिए आईएएसपी के लिहाज से, डेफिनेशन क्या है, डेफिनेशन में उसकी एसेट्स आएंगे, लाइबिलिटीज आएंगी और अदर फाइनेंशियल स्टेटमेंट एलिमेंट्स आर डिफाइंड। रिकग्निशन में क्या होगा, गाइडलाइन एज टू व्हेन टू रिकग्नाइज रेवन्यूज एंड एक्सपेंस, रेवन्यूज और एक्सपेंस को कब रिकग्नाइज किया जाए। मेजरमेंट में क्या होगा, वेरियस बेसिस आर अलाउड, डिफरेंट किस्म के बेसिस को देखा जा सकता है, हिस्टोरिक कास्ट है, करंट कास्ट है, रियलाइजेबल वैल्यू है एंड दी प्रेजेंट वैल्यू, इन सबको देखा जाता है। कंसेप्ट ऑफ कैपिटल मेंटेनेंस के लिहाज से ये कैसे आएगा, फिनेंशियल कैपिटल मेंटेनेंस, फिनेंशियल कैपिटल मेंटेनेंस के लिहाज से वन अप्रोच टू इनकम मेजरमेंट, एक ही इनकम मेजरमेंट की एक ही अप्रोच के तौर पर लिया जाएगा, वन अप्रोच टू द इनकम मेजरमेंट एंड नेट इनकम रिप्रेजेंट्स द इंक्रीज इन नेट फाइनेंशियल एसेट्स। फाइनेंशियल नेट इनकम जब भी बढ़ेगी नेट फाइनेंशियल एसेट्स में इंक्रीज होगा, एक्सक्लूडिंग ओनर ट्रांजेक्शन, ओनर ट्रांजेक्शन को के अलावा। द अप्रोच इन यूएसए इज द गैप, यूएसए वाले गैप को ऑलरेडी जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स को अडहेयर कर रहे हैं। हम बात कर रहे थे आईएएसपी फ्रेमवर्क और आईएफआरएस से रिलेशनशिप में, कंसेप्ट ऑफ द कैपिटल मेंटेनेंस पे बात कर रहे थे, शुरू करते हैं। तो फिजिकल कैपिटल मेंटेनेंस में क्या आएगा, इसमें अनदर अप्रोच टू इनकम मेजरमेंट, ये एक फिजिकल कैपिटल का एक दूसरी अप्रोच है जो कि कैपिटल मेजरमेंट में यूज होती है इन दिस केस। एंड नेट इनकम रिप्रेजेंट इंक्रीज इन फिजिकल प्रोडक्टिव कैपेसिटी, जब भी नेट इनकम जनरेट होगी तो फिजिकल प्रोडक्टिव कैपेसिटी भी इन्हांस होगी। इट एक्सक्लूड्स ओनर्स ट्रांजेक्शन, ओनर की जो ट्रांजेक्शन है उसको एक्सक्लूड कर देती है इसमें। एंड रिक्वायर्स करंट कास्ट फॉर द मेजरमेंट ऑफ सर्टन फिजिकल एसेट्स, फिजिकल एसेट्स की करंट मेजरमेंट के लिए करंट कास्ट को एज ए बेस लाइन दिया जाता है। प्रेजेंटेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट आईएएस 1, दिस स्टैंडर्ड प्रोवाइड्स गाइडेंस इन द फॉलोइंग एरियाज, यानी जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट आईएएस 1 के तहत प्रोवाइड करते हैं तो इन एरियाज में ये डील करती है। वन इज द पर्पस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पर्पस क्या है, इट इज टू प्रोवाइड डिसीजन यूजफुल इंफॉर्मेशन, डिसीजन सपोर्टिंग इंफॉर्मेशन देती है। डाटा को इस तरह किया जाता है डिसीजन मेकर के लिए ईजी रहे उसको इंटरप्रेट करना, उसको उसकी में विजिबिलिटी ज्यादा हो, उसके लिए कंफर्ट ज्यादा हो, सपोर्ट ज्यादा हो। सो इट शेयर्स टू प्रोवाइड द डिसीजन यूजफुल इंफॉर्मेशन। देन इज द कंपोनेंट्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, उसके कंपोनेंट्स क्या क्या होंगे, बैलेंस शीट होगी, स्टेटमेंट ऑफ द इनकम होगी, कैश फ्लोज होंगे, चेंजेस इन क्वालिटी होगा, चेंजेस इन इक्विटी होगा एंड नोट्स टू द फाइनेंशियल स्टेटमेंट, चेंजेस इन इक्विटी एंड नोट्स टू द फाइनेंशियल स्टेटमेंट वो भी इन व्यू लिया जाएगा। फिर प्रेजेंटेशन होगी, दी ओवर राइडिंग प्रिंसिपल ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट प्रेजेंटेशन है, उसकी फेयर वेरी फेयर प्रेजेंटेशन को लिया जाएगा। अकाउंटिंग पॉलिसीज को लिया जाएगा कि अकाउंटिंग पॉलिसीज क्या हैं, इट शुड बी कंसिस्टेंट विद ऑल आईएएसपी स्टैंडर्ड्स, व्हेन स्पेसिफिक गाइडेंस इज लैकिंग यूज स्टैंडर्ड ऑन सिमिलर इशूज एंड डेफिनेशन ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एलिमेंट्स उसको लिया जाए। सो वी कुड से अकाउंटिंग पॉलिसीज को ये किस तरह अफेक्ट करेगी, सारे आईएएसपी स्टैंडर्ड्स के साथ कंसिस्टेंट हो और व्हेन स्पेसिफिक गाइडेंस इज लैकिंग यूज स्टैंडर्ड आर ऑन सिमिलर इश्यूज एंड डेफिनेशन ऑफ द फाइनेंशियल स्टेटमेंट एलिमेंट, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एलिमेंट्स के साथ के डेफिनेशन को बहुत क्लैरिटी में ये डील करे। अभी बेसिक प्रिंसिपल एंड एजम्पशन कौन सी होंगी, रीइटरेशन ऑफ द अंडरलाइंग एजम्पशंस, अंडरलाइंग एजम्पशंस जो भी है उनको रीइटरेट किया जाएगा। इट इज एक्रुअल बेसिस, गोइंग कंसर्न और कंपेरेबिलिटी। Then structure and the content of the financial statement. Structure और content क्या होगा financial statement का, it provides information on the presentation format. Presentation format पे होगी current, non-current और items to be included on the face of financial statements and content of the notes. ये सारी चीजें हैं जो structure होगा जो उसका finance का content का उसकी statement के लिहाज से। They include content of notes एक चीज हो गई, आइटम्स टू बी इंक्लूडेड इन द फेस आर द फाइनेंशियल स्टेटमेंट दूसरी होगी, ये और तीसरी होगी करंट और नॉन करंट हैं ये जो एसेट्स है और जिनकी बात हो रही है उस लिहाज से। फाइनेंशियल स्टेटमेंट और फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की बात कर रहे थे तो इसकी असेंशियल करेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए अकाउंटिंग आर, इसके लिहाज से असेंशियल करेक्टरिस्टिक्स अकाउंटिंग के क्या होंगे, द आइडेंटिफिकेशन मेजरमेंट एंड कम्युनिकेशन ऑफ फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन की आइडेंटिफिकेशन मेजरमेंट और कम्युनिकेशन अबाउट इकोनॉमिक एंटिटीज और इंटरेस्टेड पार्टीज, ये बेसिकली दोनों को इकोनॉमिक एंटिटीज को और इंटरेस्टेड पार्टीज को इन सब की जो बीन करेक्टरिस्टिक्स हैं उसकी आइडेंटिफिकेशन
मेजरमेंट और कम्युनिकेशन इंश्योर करती है, जो कि फाइनेंशियल एक्टिविटी कोई भी हो, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन जो भी हो उस एंटरप्राइज की फॉर अ फिक्स पीरियड। नीड टू डेवलप स्टैंडर्ड्स, ये अगली साइड है हमारी। आप देखें अगर इसमें ब्लॉक डायग्राम में, तो पहला है वेरियस यूजर नीड फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। यस, बहुत सारे यूजर को फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, और फिर उसके इससे जनरेट होती हैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स डिफरेंट टाइप की। वन इज द बैलेंस शीट, अदर इज द इनकम स्टेटमेंट, अदर इज द स्टेटमेंट ऑफ स्टॉक होल्डर्स इक्विटी, एंड देन इज द स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज, एंड देन इज द नोट टू डिस्क्लेयर। लेकिन आप अगर ये चीजें, एक तो वेरियस फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन वाले लोग हैं जिनको ये चीजें चाहिए, दूसरी तरफ से ये नीचे से अलहदा जनरेट होती है। दी अकाउंटिंग प्रोफेशन हैज अटेम्प्ट टू डेवलप अ सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स दैट आर जनरली एक्सेप्टेड एंड यूनिवर्सली प्रैक्टिस। ये इन्होंने एक सेट ऑफ वो बनाया हुआ है जिसको गैप के नाम से जाना जाता है, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल। इससे ये इमर्ज होती हैं कि जो इन्फॉर्मेशन, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन चाहिए और गैप के तहत, वो गैप के प्रिंसिपल के तहत बनाई जाती हैं, वो दरमियान वाली ब्लॉक डायग्राम में शो की गई हैं। और दे इंक्लूड बैलेंस शीट, इनकम स्टेटमेंट, स्टेटमेंट ऑफ द स्टॉक होल्डर्स इक्विटी, एंड स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज, एंड नोट ऑफ डिस्क्लोजर्स। पार्टीज इन्वॉल्व इन स्टैंडर्ड सेटिंग, स्टैंडर्ड सेटिंग में कौन सी पार्टीज इन्वॉल्व होती हैं? दे इंक्लूड सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन, SEC कहते हैं इसको, अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ सर्टिफाइड पब्लिक अकाउंटेंट्स AICPA, फिर उसके बाद फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है जिसको FASB के नाम से हमने अपने लेक्चर में देखा, फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बोर्ड। ये पार्टीज इन्वॉल्वड हैं जो कि स्टैंडर्ड सेटिंग के लिए इन्वॉल्व होती हैं। IFRS क्या है, उस थोड़ा उसके इनसाइट पे हम बात करते हैं। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड सेटिंग ऑर्गेनाइजेशंस, इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है IASB। इट इश्यूज इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स IFRS, स्टैंडर्ड यूज्ड ऑन मोस्ट फॉरेन एक्सचेंजेस, ज्यादातर फॉरेन एक्सचेंजेस पे ये स्टैंडर्ड यूज होते हैं। स्टैंडर्ड यूज्ड बाय फॉरेन कंपनीज लिस्टिंग ऑन USA सिक्योरिटी एक्सचेंज, ये वो स्टैंडर्ड्स हैं फॉरेन कंपनी जो कि लिस्टिंग ऑन US सिक्योरिटी एक्सचेंज पे भी उनसे इंटरेक्ट ये करती हैं। IFRS यूज इन ओवर 115 कंट्रीज में ये यूज होते हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रेगुलेशन जो IASB का बॉडी है। देन इज द इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सिक्योरिटीज कमीशन IOSCO, डजंट सेट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड को डील नहीं करती, बल्कि डेडिकेटेड टू इंश्योरिंग दैट ग्लोबल मार्केट्स कैन ऑपरेट इन एन एफिशिएंट एंड इफेक्टिव बेसिस। ये ग्लोबल मार्केट्स को ज्यादा डील करती है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ सिक्योरिटी कमीशन, ये ज्यादा फोकस इसका उसको होता है। नो रिव्यू क्वेश्चन, IFRS स्टैंडर्ड्स फॉर द इंटरनेशनल फेडरेशन ऑफ रिपोर्टिंग सर्विसेज, इंडिपेंडेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स, इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स, और इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल रिपोर्टिंग सर्विसेज। ये डिफरेंट रिव्यू क्वेश्चन हैं इनके लिए, और इसको देखा भी जा सकता है उस लिहाज से, और ये उसी लिहाज से अपना एक प्रोडक्टिव इनपुट भी दे रही है ट्रेड में, अकाउंट्स इंफॉर्मेशन में, और अकाउंट्स की वाइब्रेंसी में, इनोवेशन में। और वी डू अंडरस्टैंड के IFRS जो है, इट स्टैंड फॉर द इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स, ये इसका ये मेन इनपुट है जो इसके नाम से ये जानी जाती है। ये दूसरा की क्वेश्चन है जो आपकी रिकैपिटुलेशन ऑफ स्टूडेंट और री कॉम्प्रिहेंशन के लिए ये लिखा गया, जो स्लाइड पे आपको नजर आ रहा है। रिव्यू क्वेश्चन है ये, द मेजर की प्लेयर्स इन द इंटरनेशनल साइड आर, कौन से की प्लेयर्स हैं, मल्टीपल चॉइस है, आपने देखा होगा पॉइंट डी एस डी IASB एंड IOSCO, दे आर द मेजर कंट्रीब्यूटर्स, की प्लेयर्स हैं इंटरनेशनल साइड पे जो कि इस पे इंटरनेशनल अकाउंट्स में ये डील कर रहे हैं। बिफोर वी विद दिस जेंटलमैन वी क्लोज आर लेक्चर 10, बिफोर वी फाइनली क्लोज द लेक्चर आई वुड लाइक टू शेयर विद यू द समरी ऑफ लेक्चर 10, वट एवर वी हैव कवर टूडे, सो दैट वी आर ऑन द सेम पेज, और आपकी कॉम्प्रिहेंशन थोड़ी बेहतर हो जैसे कि हमने इस लेक्चर में हार्मोनाइजेशन में, हार्मोनाइजेशन के मतलब पढ़ा, उसके डेफिनेशन को देखा, एकेडमिक डेफिनेशन को, उसके प्रोज और कॉन्स को देखा, और उसकी तरफ जो एफर्ट्स हो रही हैं उनको देखा। फिर उसके बाद हमने इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड की बात की कि वो किस तरह डील कर रहा है, क्या उसकी एफर्ट्स हैं। फिर दूसरी अदर ऑर्गेनाइजेशन इन्वॉल्व इन दी हार्मोनाइजेशन, जो दूसरी ऑर्गेनाइजेशन हार्मोनाइजेशन में इन्वॉल्व है, हमने उनकी बात की। फिर हमने इसके अलावा ये भी बात की थी कि प्रिंसिपल बेस्ड वर्सेज रूल बेस्ड अकाउंटिंग क्या होती है। IASB
फ्रेमवर्क एंड IFRS के मतलब हमने बात की, फिर यूज एंड सपोर्ट ऑफ IFRS और कन्वर्जेंस ऑफ IAS एंड US GAAP, इन दोनों की कन्वर्जेंस के मतलब भी हमने बात की कि अकाउंट की दुनिया में, अकाउंट की ग्लोबली इन दोनों की कन्वर्जेंस कैसे हो रही है और किस तरह उसका इम्पैक्ट आ रहा है। विद दिस जेंटलमैन वी फिनिश आवर लेक्चर 10। एज यूजुअल जब मैं लेक्चर खत्म कर रहा होता हूँ तो वी डू शेयर विद यू सम मैसेज ऑफ पॉजिटिविटी एंड गुडनेस विद यू। दिस इज रिस्पेक्ट इज अर्नड, ऑनेस्टी इज अप्रिशिएटेड, ट्रस्ट इज गेन्ड एंड लॉयल्टी इज रिटर्न्ड। बड़ी प्यारी स्लाइड है। मैंने अक्सर आपसे बात की है, पहले भी हमेशा बात करता हूँ, जो चीज़ आपको चाहिए अल्लाह पाक की रहमत से आप वो चीज़ दोनों लोगों को देनी शुरू कर दें, अल्लाह ताला आपको देना शुरू कर देंगे। आपको खुशी चाहिए, आपको प्लेयर चाहिए, हैप्पीनेस चाहिए, आप लोगों को हैप्पीनेस और प्लेयर कंफर्ट देना शुरू कर दें, अल्लाह आपको दे देंगे। आपको रिस्पेक्ट चाहिए तो अल्लाह ताला आपको लोगों से रिस्पेक्ट दिला देंगे। सो इट इज़ ऑन द सिमिलर लाइन्स, रिस्पेक्ट इज अर्न्ड, इट इज़ नॉट वन वे प्रोसेस, इट्स अ रेसिप्रोकेशन, लर्न टू गिव रिस्पेक्ट, यू विल गेट द रिस्पेक्ट। देन ऑनेस्टी इज अप्रिशिएटेड, ऑनेस्टी जब आप करते हैं तो अप्रिशिएट की जाती है, उसको एक्नॉलेज किया जाता है। ट्रस्ट इज गेन्ड, ट्रस्ट जो है वो आप कंटिन्यूसली अपनी कंडक्ट से, अपनी मेथडोलॉजी से, अपनी बिहेवियर से वो गेन करते हैं। इट इज नॉट क्लेम्ड, इट इज गेन्ड, ट्रस्ट इज ऑलवेज थ्रू योर डीलिंग्स। और लॉयल्टी इज रिटर्न्ड, लॉयल्टी जो होती है, जो फेथफुलनेस होती है, भले आपके पेरेंट्स को फेथफुलनेस हो, भले कम्युनिटी के साथ फेथफुलनेस हो, भले अपने मुल्क और स्टेट के साथ फेथफुलनेस हो, भले रब्बे जुलजलाल के साथ फेथफुलनेस हो, इट इज ऑलवेज रिटर्न्ड। सो आई रिपीट फॉर यू, इट इज रिस्पेक्ट इज अर्न्ड, ऑनेस्टी इज अप्रिशिएटेड, ट्रस्ट इज गेन्ड एंड लॉयल्टी इज रिटर्न्ड। सेकेंडली अगली जो मैं कोटेशन या मैसेज ऑफ द डे आपसे शेयर करना चाहता हूँ वो है, डोंट बी द सेम, बी बेटर। जिंदगी में एक हदीश भी है जिसका मफहूम है कि मुसलमान का, मोमिन का हर आने वाला कल गुजरे जाने वाले कल से बेहतर होना चाहिए। तो बात यह है कि अब वी डेली कैरी आउट आर ओन अकाउंटेबिलिटी, हमें अपनी अकाउंटेबिलिटी कैरी आउट करनी चाहिए। हाउ कुड वी आर बेटर हस्बैंड, बेटर सन, बेटर स्टूडेंट, बेटर कम्युनिटी पर्सन, बेटर यंगर, बेटर एल्डर। तो हमने आने वाला कल बेटर स्टूडेंट के तौर पे मैं इसलिए कह रहा हूँ कि कब्र की दीवारों तक इलम जारी रहता है। तो लेट्स प्रे टू अल्लाह कि या अल्लाह हमारा आने वाला कल गुजरे हुए कल से हमेशा बेहतर बना, उसमें बरकत डाल दे। तो आई क्लोज माई लेक्चर, मैं आपको इस पर खुदा हाफिज़ कहता हूँ विद दिस एफर्ट एंड प्रेयर दैट रब्बे जुल जलाल मेरे और आपके दिल की सारी दुआएं कबूल करे, हमें हमारे माँ बाप की, बड़ों की इज्जत करने की हिम्मत तौफीक दे और हमारे दिल की सारी दुआएं कबूल करे और हमें कायनात में किसी का मोहताज ना करे। थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।